फिर एक साथ एक गोली, ठीक है, जो गोली शाम सुबह और जो खाली खाली पेट एक आध खाना अगर खाया तो अभी नहीं खाना और नहीं खाया तो अभी खा लेना खाली पेट, ठीक है, खाली पेट खाना, हाँ खाली पेट खाने जा यानी कि तो दर्द होता है जल्दी बेटा वो पहले ही पड़ गई बस